So here, welcome to this episode of MBA Abroad, where we talk about colleges, universities abroad. But today we'll not talk about colleges, universities abroad. We'll talk about loan to study in UK. UK is one of the most preferred destinations when it comes to your abroad education. Either we talk about undergrads or postgrads, or you talk about anything. But if you're applying for UK, what is the loan process? This is something what you need to understand, because 80% of the students who are planning for abroad education go with this education loan. So that would be what we are going to discuss in this episode. So let's get started. This is me, Archie. And if you're new on my channel, do not forget to subscribe, because here you'll find all the videos related to MBA. So the very first thing is student eligibility criteria, right? तो सबसे पहली चीज की जो आपको समझना जरूरी है कि आप क्या लोन के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो. तो जो जनरल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, दैट इज यू शुड बी एन इंडियन नेशनल, राइट. फर्स्ट थिंग, यू मस्ट हैव अ स्ट्रॉन्ग एकेडमिक रिकॉर्ड. व्हाट इज एकेडमिक? योर 10th 12th ग्रेजुएशन, राइट. इफ यू आर अप्लाइंग फॉर ग्रेजुएशन, देन 10th 12th, दैट इज योर एकेडमिक्स. यू मस्ट बी सीकिंग एडमिशन टू अ प्रोफेशनल कोर्स, टेक्निकल और एनी अदर कोर्स ऑफ स्टडीज, राइट. You can apply for professional, technical, any other. Most bank maintains that the selected course should be job oriented, right? You must be secured admission to foreign university institution, means you should have that letter to apply for that loan. जैसे कि इंडिया में भी जब आप कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के लिए अप्लाई करते होते हो, तो आपको एडमिशन लेटर, ऑफर लेटर, एडमिशन लेटर चाहिए होता है. You must be above 18 years, or else अगर आप 18 से कम हैं, then आपके parents can avail the loan. Now, second important thing what we're going to discuss is eligibility of the course. हमने पहले बात किया eligibility to get a loan, right? जहाँ पे आप Indian होने चाहिए, आपका academics अच्छा होना चाहिए, then उसके बाद आप एक professional technical course, मतलब वो course भी ऐसा होना चाहिए जो job oriented हो. Now, course की eligibility क्या है, right? You may not get loan on every course, so the course should be job oriented. अगर आप graduation की बात कर रहे हैं, तो job oriented professional और technical course as in आप इंजीनियरिंग के लिए जा रहे हैं, आर्किटेक्चर, मतलब देख बहुत सारे कोर्स हैं. इंडिया में क्या है, वी आर लाइक क्वाइट लिमिटेड टू एमबीए, एमबीबीएस और इंजीनियरिंग. बट अगर हम अब्रॉड की बात करें, देयर आर सो मेनी कोर्सेज अक्रॉस द ग्लोब. आई मीन फैशन में आप बीए कर सकते हैं, बीकॉम, बीबीए में बहुत सारी स्ट्रीम्स होती है, यू कैन नॉट इमेजिन. सो जो बैंक है वो हर कोर्स के लिए लोन नहीं देता है, दे आर क्वाइट स्पेसिफिक कि वो लोन, बिकॉज उनको वापस भी चाहिए ना, पैसे दे रहे हैं तो उधार दे रहे हैं ना. तो इफ दे जस्ट वॉन्टेड टू गेट दैट बैक, सो दे kind of prefer technical courses or professional oriented courses. If you talk about the post graduation category, you can apply for MCA, MBA, MS or even diplomas to get education loan. That is the eligibility of the course. Now coming to the third point, that is loan amount. Usually kya hota hai ki, let's say tumhara 10 lakh ka loan hai, example bata rahi hu, to government bank jo hai, I'm saying government jo bank hai, wo 80% loan deta hai, 20% aapko khud arrange karna padta hai. Jaise अगर 10 लाख का अमाउंट है, तो 80% ऑफ द अमाउंट यू नो विल ऑफर, विल गिव यू लोन, एंड 20% आपको बैलेंस अपने अकाउंट में दिखाना पड़ेगा. दिस इज कॉल्ड द मार्जिन अमाउंट. कुछ बैंक जो हैं वो प्रोसेसिंग फीस चार्ज करते हैं, इट माइट कैन बी जो भी लोन अमाउंट का 1% होता है, ये इस अमाउंट से ऊपर होता है, दैट विल बी एन एडिशनल कॉस्ट यू हैव टू कवर, राइट. सो दैट इज बेसिकली द लोन अमाउंट. नाउ कमिंग टू द डॉक्यूमेंटेशन, दैट इज सिंपल सी, यू हैव टू प्रोवाइड द एक्सेप्टेंस लेटर सेंड बाय द यूनिवर्सिटी रिफ्लेक्टेड दैट यू आर सिलेक्टेड फॉर दैट कोर्स, यू नो, एंड दी शेड्यूल ऑफ फीस. ये इंपॉर्टेंट चीज है, मतलब एडमिशन लेटर की मैं पहले ही बता चुकी हूँ, राइट. यू नीड टू शो दैट द मार्कशीट ऑफ लास्ट क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन टू शो योर अकेडमिक रिकॉर्ड, राइट. नाउ रीपेमेंट, जो रीपेमेंट होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने 3 साल के कोर्स के लिए इनरोल किया, तो आपको 1 साल का टाइम दिया जाएगा, 4 साल के बाद आपको वो लोन अमाउंट रीपे करना रहता है. रीपेमेंट जो है वो यूजुअली अगर हम बात करें, तो आपको जो टाइम दिया जाता है वो 5 से 7 साल का दिया जाता है टू रीपे द लोन, राइट. दैट इज द फर्स्ट थिंग व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड इफ यू आर अप्लाइंग फॉर यू नो एनी लोन, आइदर वी टॉक अबाउट इंडिया और अब्रॉड. बट कुछ केस में अगर आपका कोर्स कंप्लीट नहीं होता है, आपके बैकलॉग्स हैं और भी कई सारी चीजें विद इन द शेड्यूल पीरियड, तो एक एक्सटेंशन ऑफ टाइम कंप्लीशन आपको मिलता है कोर्स का, राइट.
जो कि मैक्सिमम 2 पीरियड का होता है जनरली, उसके हिसाब से आपको लोन के लिए 10 साल के आसपास का जो है वो टाइम पीरियड जो है वो मिल जाता है लोन को रीपे करने का, राइट? तो आपको 10 साल के अंदर रीपे करना है, मतलब आपको अपना कोर्स कंप्लीट करने के बाद 1 साल के अंदर जॉब फाइंड करनी है ताकि आप उस लोन को रीपे कर सको 5 से 10 साल के बीच में. नाउ कमिंग टू द कंडीशंस व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू शुड फॉलोइंग द डॉक्यूमेंट्स बिफोर अप्लाइंग, अ कंप्लीटेड स्टूडेंट वीजा एप्लीकेशन फॉर्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अ लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस ऑन द कोर्स, जो यूनिवर्सिटी से लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस है, योर अप्रूव्ड एजुकेशन प्रोवाइडर विल गिव यू एन एक्सेप्टेंस लेटर एंड अ वीजा लेटर विच आर ऑफिशियल, जो कि ऑफिशियल है और अनकंडीशनल है, मतलब कोई कंडीशन नहीं है कि इस पे है तो मिलेगा, उस पे है तो मिलेगा. अ प्लेस ऑन अ स्टडी फॉर द वीजा लेटर मस्ट इशूड नो मोर देन 6 मंथ्स बिफोर यू अप्लाई, मतलब आपने जो आपका वीजा लेटर है वो आपके अप्लाई करने से 6 महीने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए. अगर 6 महीने से ज्यादा होता है तो वो रिफ्यूज हो जाता है, राइट? Having a visa letter does not guarantee the application will be successful, right? The applicant must meet all the requirements of the category and any other requirements of the immigration rules. ये भी important है. साथ ही साथ कुछ cases में आपके family का ITR आपको कुछ ना कुछ रखना पड़ता है, because जब आप abroad education के लिए जाते हो तो आप काफ़ी बड़ा loan ले रहे हो, आप छोटा amount नहीं ले रहे हो. Proof of funds, the money you need to show covers your courses fees of your first year and living cost 9 months की, मतलब abroad जाके 9 महीने तक सर्वाइव कर सकते हो, दैट शुड बी इन योर बैंक अकाउंट, राइट? द अमाउंट यू नीड डिपेंड्स ऑन वेदर यू आर अप्लाइंग एज अ चाइल्ड और एन अडल्ट, ऑल्सो वेदर यू विल बी स्टडिंग इन और आउट ऑफ लंडन. एग्जाम्पल के तौर पर लंडन यहाँ लिया हुआ है. यू मस्ट शो दैट यू हैव हेल्ड मनी फॉर एटलीस्ट 28 डेज. द एंड ऑफ 28 डे पीरियड मस्ट नॉट बी मोर देन 1 month before the date of application. You must show the following amount of money to meet basic living cost, not including fees, for a period of up to 9 months. Let's say for example, agar hum 800 euros ki baat kare per month, you're living in London, 600 agar aap outside London ki baat kar rahe hain. So that's all about this video jahan pe humne baat ki loan in UK. I hope you liked it. If you have any question related to it about applying to universities abroad, all you can do is reach out to the profile analysis form link in the description box. Till then, yaar, stay connected with our channel. I hope you liked this video. For more such videos, keep watching our channel and do not forget to like, share and subscribe.